सर्दी, खांसी और ज़ुकाम ये हमेशा बच्चों में दिखता ही है और यही एक बेसिक कंप्लेंट है जिसकी वजह से बहुत सारे पेरेंट्स अपने पीडियाट्रिशियन के पास भागते रहते हैं। मैं डॉक्टर कल्पेश पाटिल, पीडियाट्रिक एंड नियोनेटल लैप्रोस्कोपिक सर्जन, ओनर ऑफ डॉक्टर केपीस चरप चाइल्ड क्लिनिक, औंध, पुणे। क्या होता है अगर आप ये सर्दी, खांसी, ज़ुकाम को टाइम पे अगर ट्रीटमेंट नहीं देंगे तो? निमोनिया। अगर आप सर्दी, खांसी, ज़ुकाम बच्चों में लाइटली लेके अगर उसको निग्लेक्ट करेंगे तो उसका कन्वर्जन होगा निमोनिया में, जिसमें बेबी प्रेजेंट करेगा सांस लेने में दिक्कत होना, बहुत हाई ग्रेड फीवर आना और समटाइम्स बच्चा खाना भी बंद कर देता है, जिसके लिए आपको इंटेंसिव केयर यूनिट की ज़रूरत पड़ सकती है। इन हालातों में आपको क्या करना चाहिए? कौन सी कंडीशन में निमोनिया होता है, क्यों होता है, ये निमोनिया क्या होता है, जानते हैं। निमोनिया ये लंग के अंदर का इन्फेक्शन है। बैक्टीरियल कोलोनाइजेशन जब होता है थोरैक्स में, जो जाता है सर्दी की वजह से, वो सांस की नली में जाके फेफड़ों तक पहुंचता है और फेफड़ों में यही बैक्टीरियल कोलोनाइजेशन की वजह से पानी जमना शुरू होता है। उसी को हम लोग निमोनिया बोलते हैं। हमें सिंपल एक चेस्ट एक्सरे लेके हमें वो पानी कहाँ पे जमा है वो दिख सकता है। ज़्यादा जानकारी के लिए हम लोग छाती का सीटी स्कैन भी कर सकते हैं, जिसमें डिटेल में हमें समझ में आ सकता है कि कौन से हिस्से में पानी ज़्यादा जमा है, कौन सा हिस्सा फेफड़ों का अच्छा है, कौन सा खराब है। अभी उसके लिए ट्रीटमेंट क्या करना है? अगर पानी ज़्यादा है तो हमें क्या करना चाहिए? ट्रीटमेंट फॉर निमोनिया एक ही है, मतलब एंटीबायोटिक। आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन को कंट्रोल में लाना है तो वो आप ओरल एंटीबायोटिक से भी दे सकते हैं। अगर सीवियरिटी ज़्यादा है तो आपको इंटेंसिव केयर यूनिट में एडमिट करके उनको इंजेक्टेबल एंटीबायोटिक देना पड़ सकता है। इसीलिए अंडर मेडिकल सुपरविजन सर्दी, खांसी, बुखार अगर कंट्रोल में नहीं आ रहा है तो आपको तुरंत अपने नज़दीकी पीडियाट्रिशियन या पीडियाट्रिक सर्जन को कंसल्ट करना चाहिए। अगर निमोनिया कंट्रोल में नहीं आ पाया या निमोनिया भी निग्लेक्ट हो गया तो उसका फ्यूचर क्या होगा? उसका फ्यूचर होगा एम्पाइमा थोरेसिस, मतलब छाती में पस जमना, फेफड़ों का सड़ना। इन हालात में हमें क्या करना चाहिए? हमें सर्जिकली उसको इंटरवीन करना पड़ सकता है, मतलब हमें ऑपरेशन करना पड़ सकता है। अगर छाती में पानी सिर्फ जमा है और सोनोग्राफी पे वो दिखा रहा है कि पानी की मात्रा कम है, तो उस हालात में हम लोग सोनोग्राफी की मशीन की मदद से या सीटी स्कैन मशीन की मदद से सुई डाल के छाती में हम लोग पानी निकाल सकते हैं। अगर पानी की मात्रा ज़्यादा है और वो फेफड़ों पे प्रेशर दे रहा है तो उस कंडीशन में हमें छाती में इंटरकोस्टल ड्रेनेज नाम की ट्यूब अंदर डालनी पड़ सकती है। लेकिन अगर यही निमोनिया परसिस्टेंटली बहुत लंबे टाइम तक चला और वहाँ पे अंदर पर्दे बन गए जिसकी वजह से पानी के कप्पे तैयार हो रहे, उन हालात में हम लोग अर्ली स्टेज में वैट्स नाम की एक प्रोसीजर कर सकते हैं, जिसको हम बोलते हैं वीडियो असिस्टेड थोरेसिक सर्जरी। उसमें हम लोग 5 mm या सिर्फ 3 mm के छेद में से दूरबीन डाल के और 2-3 मिलीमीटर के छेद में से इंस्ट्रूमेंट्स डाल के छाती में से गंदा पानी निकाल के, अगर लंग खराब है तो उतना पार्ट निकाल के हम लोग ट्यूब रख के बाहर आ जाते हैं ताकि इन्फेक्शन जल्दी कंट्रोल में आए। लेकिन अगर कुछ कंडीशन में अगर पस बहुत ज़्यादा थिक है और लंग ज़्यादा डैमेज है, उन हालात में हमें छाती ओपन करके, जिसको हम बोलते हैं ओपन थोरैकोटॉमी एंड डिकॉर्टिकेशन ऑफ द लंग, मतलब छाती खोल के फेफड़ों पे ऑपरेशन करना पड़ सकता है। इसीलिए सर्दी, खांसी, जुकाम अगर बच्चों में ठीक नहीं हो रहा है तो आपको जल्द से जल्द अपने नज़दीकी पीडियाट्रिशियन या पीडियाट्रिक सर्जन का ओपिनियन लेना ज़रूरी है।
और ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट या नीचे दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। थैंक यू।